जम्मू कश्मीर के जोड़ा में सेना और आतंकियों के बीच कल हुई मुठभेड़ में भारतीय सेना को बड़ी कामयाबी हाथ लगी। मुठभेड़ में सेना ने 3 आतंकवादियों को मार गिराया। आतंकियों के पास से अमेरिका निर्मित एएम कार्बाइन सहित भारी मात्रा में हथियार और गोला बारूद बरामद किया गया है। जम्मू कश्मीर के जोड़ा जिले के गधो इलाके में आतंकवादियों और सुरक्षा बलों के बीच भीषण मुठभेड़ में 3 आतंकवादी मारे गए। बताया जा रहा है कि ये आतंकवादी घाटी में सेना और पुलिस पर हाल ही में हुए हमलों में शामिल थे।